हेलो दोस्तों, वॉम वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और आप देख रहे हैं प्रकाश कुमार मारवाड़ यूट्यूब चैनल और मैं हूं प्रकाश कुमार। और आज हम बाइक सर्विस के लिए बाइक सर्विस शॉप पर जाने वाले हैं और वहां बाइक की सर्विसिंग करवाएंगे, क्योंकि मेरी बाइक बहुत ज़्यादा किलोमीटर चल चुकी है और इसलिए उसको सर्विस की आवश्यकता है। ऑयल्स बदलवाना है और अदर पार्ट्स को भी रिपेयर करवाना है। तो चलिए मैं आपको वहाँ शॉप पर लेकर बताता हूँ कि क्या क्या मैंने बदलवाया और क्या सर्विस में करवाया। और यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्रेशर तगड़ो है नहीं वे तो काम है। अतरा लिपिड में टेकी वाला